क्या आप जानते हैं कि मारखोर पाकिस्तान का कौमी जानवर है। यह शानदार जानवर दुनिया के सबसे मुश्किल और ऊंची पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, खास तौर पर शुमाली पाकिस्तान में। मारखोर की सबसे मुनफरिद पहचान इसके मुड़े हुए पेचदार सींग हैं, जो 5 फीट तक लंबे हो सकते हैं। ये सींग सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं बल्कि दुश्मनों से दिफा के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। हैरतअंगेज बात यह है कि मारखोर इंतहाई खड़ी चट्टानों पर भी आसानी से चढ़ सकता है, जहां दूसरे जानवर फिसल जाते हैं। ये सलाहियत इसे शिकारी जानवरों से महफूज रखती है। एक मशहूर गलतफहमी ये भी है कि मारखोर सांप खाता है, मगर हकीकत ये है कि मारखोर एक जड़ी बूटी खाने वाला जानवर है। मारखोर पाकिस्तान की शान, ताकत और गैरत की पहचान है।